नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं दिल्ली टेक चेक। मैं गोविंद सिंह आपका फिर एक बार स्वागत करता हूं एक नई अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ। तो पिछले वीडियो में हमने नेटगियर के राउटर का अनबॉक्सिंग किया था। आज हमारे पास है D-Link का राउटर, वायरलेस N300 ADSL 2+ राउटर। N300 का मतलब ये 300 Mbps की स्पीड तक को सपोर्ट करता है। ADSL 2 का मतलब ADSL का मतलब इनबिल्ट होता है राउटर्स के अंदर, और 2+ का मतलब दो एंटीना वाला। इसके फ्रंट की बात करें तो देख लीजिए, इसमें 3 ईयर की वारंटी मिलती है आपको। 5 dBi लॉन्ग रेंज मिलती है। 5 dBi का मतलब 50 मीटर की रेंज मिलती है आपको। मतलब अगर 4 कमरों का मकान हो तो बीच में लगा के आराम से चला सकते हैं। 4000 वोल्ट तक की लाइटिंग प्रोटेक्शन है इसके अंदर में। सबसे अच्छी बात 3 ईयर की वारंटी जो मुझे लगी। ADSL शेयर योर ब्रॉडबैंड कनेक्शन, आपने ब्रॉडबैंड कनेक्शन शेयर करने के लिए है। इसको नंबर वन प्रोवाइडर ऑफ वायरलेस लैन प्रोडक्ट इन इंडिया का अवार्ड मिला है। किसके द्वारा मिला है ये देखिए, IDC एशिया पैसिफिक क्वार्टरली वायरलेस लैंड ट्रैकर। इसके का नाम है, क्या कहते हैं, मॉडल का नाम है DSL2750U। इसके कुछ स्पेशल फीचर्स, बड़े बड़े फीचर्स यहाँ दिए गए हैं। इजी सेटअप विजार्ड फॉर स्टेप बाय स्टेप इंस्टॉलेशन। एडवांस परफॉर्मेंस बेस्ड ऑन वायरलेस N300 टेक्नोलॉजी। मैंने समझाया N300 मतलब 300 Mbps तक की स्पीड को सपोर्ट करता है। स्ट्रीम म्यूजिक, ट्रांसफर फाइल, सर्फ द वेब एंड प्ले ऑनलाइन गेम्स। अब देखिए, यहाँ पे देखिए नेटगियर के राउटर की तरह ही इसने अपना नाम दे रखा है D-Link। नेटगियर में एक मोबाइल ऐप के लिए यहाँ पे आपको QR कोड का स्कैनर ही मिलता है, पर D-Link का इसमें ऐसा कुछ नहीं है। वो ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, छोटी सी दिक्कत। वो उसमें ऐप है, इसमें का ऐप नहीं है वो। वहाँ पे इसके सारे फीचर्स दिए गए हैं, आप देख पा रहे हो तो। 802.11 B डिवाइड बाई G डिवाइड बाई N वायरलेस क्यूब एंड इथरनेट कनेक्टिविटी। इस सिस्टम का नाम है वाईफाई प्रोडक्ट सेटअप WPS, एनहेंस सिक्योरिटी विद VPA2। इसमें VPA2 और नेटगियर वाले में जो था वो WPSK2 भी था, पर इसमें सिर्फ VPA2 है। नेटगियर वाला 150 Mbps की स्पीड को सपोर्ट करता था, ये 300 Mbps तक की स्पीड को सपोर्ट करता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं ट्रैफिक प्रोटेस्टेशन क्लासिफिकेशन है इसके अंदर, IGMP स्नूपिंग है, नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन है जो उन चीज़ों में नहीं था। और इसके अलावा इसमें एडवांस एक पैटर्न कंट्रोल फॉर डोमेन ब्लॉकिंग एंड कीवर्ड फिल्टरिंग। ये जो ऐसे फीचर्स हैं जो उसमें नहीं थे और इसमें हैं। 3 स्टेप इंस्टॉलेशन है इसका, अनबैक कंटेंट, इंसर्ट CD, रन विजार्ड। इधर तो आपको ये है। अब पीछे की बात करते हैं। पीछे वही राउटर के बारे में दिया गया है, प्रोडक्ट क्या करता है और एन प्रोडक्ट बेटर क्यों होते हैं इसके बारे में बताया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ दिखाया गया है, यहाँ इसके अंदर 4 लैन मिलते हैं। उस नेटगियर वाले राउटर में आपको सिर्फ 2 लैन मिलते थे, डबल एंटीना, उसमें सिंगल एंटीना था। USB पोर्ट भी है यहाँ पे, एक वायरलेस ऑन ऑफ का बटन है, पावर कनेक्शन के लिए बटन है यहाँ पे, फिर एक और ये ऑन ऑफ के लिए बटन है, फिर DSL का पोर्ट है। बाकी यहाँ दिखाया गया ये काम कैसे करता है। इंटरनेट से राउटर से ये वाईफाई द्वारा लैपटॉप कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर लैन द्वारा आप 4 डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं इसके अंदर। अ फीचर सिंगल बॉक्स फॉर हाई स्पीड इंटरनेट एक्सेस, टोटल इंटीग्रेशन ऑल इन वन राउटर विथ इनबिल्ट ADSL। ये नेटगियर वाले राउटर में भी था, इसमें भी है। इसका ADSL जो है इनबिल्ट जो राउटर है वो ज़्यादा बढ़िया है। और नीचे की बात करें तो नीचे यहाँ पे बस इसका थोड़ी सी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं, और इसका प्रोडक्ट नंबर, मॉडल नंबर जो है वो हमने बता ही दिया। तो चलिए अब हम इसको क्या कर लेते हैं, अनबॉक्स कर लेते हैं। ये देखिए, हमने इस बॉक्स को अनबॉक्स कर लिया। अब ये बॉक्स को हम खोल लेते हैं। देन 1 2
1 2 3 ढेंटन। ये है आपके इसके अंदर की चीज़ें। अब इसके अंदर आपको क्या क्या मिलता है? ईमेल मिलता है सबसे पहले सपोर्ट के लिए, कस्टमर सपोर्ट के लिए, और डीलिंग के कुछ अलग अलग प्रोडक्ट्स हैं उसके बारे में कुछ स्पेसिफिकेशन मिल जाती है। एडवर्टीजमेंट, मार्केट पॉलिसी, स्टार्ट करने के लिए, सेटअप को इंस्टॉल करने के लिए सीडी, क्विक इंस्टॉलेशन गाइड, अडेप्टर, छोटा पतला अडेप्टर है, और ये है मेन स्टफ, एक राउटर लिखा हुआ है यहाँ पे सीधे सीधे स्टॉप इंसर्ट सीडी एंड रन विजार्ड फर्स्ट। अब इस बैग के अंदर देखते हैं क्या है। लुक तो खैर मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया लुक इसका। लुक के मामले में नेट गियर ने बाजी मारी, वहाँ पे इतना अच्छा खासा इसका पैटर्न था। अब ये देखिए, ये है आपका मेन स्टफ। दो है, दो के अंदर आपको दो एंटीना मिलते हैं। यहाँ से खुलेगा ये। ये देखिए, दो सिंगों वाला राक्षस। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको जैसा कि उन्होंने बताया था 4 पोर्ट मिलते हैं। फिलहाल उनको बंद कर रखा है। वे WPS के लिए बटन मिलता है जो कि नेटगियर वाले राउटर में नहीं था। WPS क्या होता है दरअसल? WPS का मतलब होता है आप अपने वाईफाई को बिना पासवर्ड के लैपटॉप वगैरह से कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए WPS का ये बटन होता है। इसके लिए मैं एक वीडियो बनाऊँगा तो आप उसको देख सकते हैं। और ये देखिए, इसके अंदर लाइट मिल जाती है, ऑन ऑफ का लाइट है। ये LAN 1, LAN 2, LAN 3, LAN 4 के लाइट्स हैं। वाईफाई कनेक्टिविटी के लिए, केबल कनेक्टिविटी के लिए, वाईफाई कनेक्टिविटी के लिए, ये USB के लिए है। और ये कनेक्शन आ रहा है कि नहीं आ रहा है उसके लिए लाइट है। और ये है हैक के लिए लाइट, अगर आपका वाईफाई हैक है तो ये लाइट जलेगी। लुक जैसा कि मैंने बताया कुछ खास नहीं है। यहाँ पे दो लग जाते हैं उसके लिए बटन, वो चीज़ें जो सेट करने के लिए। और अगर आपको टेबल पर रखना चाहते हैं तो यहाँ पे ग्रिप बना के दी गई है। रीसेट वाली लाइट इसमें यहाँ ना हो करके ध्यान दीजिएगा, रीसेट वाली लाइट इसमें यहाँ दी गई है। बाकी राउटर में रीसेट वाली लाइट यहाँ होती है, इसमें यहाँ दी गई है। बट सारी चीज़ें मिल गई, राउटर मिल गया, एडेप्टर मिल गया, बट वन चीज़ है नाउ मिसिंग, तो वो है RJ45 केबल। 2 RJ45 वाली केबल, ये LAN केबल, और ये जिससे आपका ADSL टेलीफोन से जुड़ता है। तो अभी के लिए बस इतना ही। आगे चल के मैं इन दोनों राउटर को कंपेयर करने की कोशिश करूँगा अगर ये रिव्यू यूनिट मेरे पास कुछ दिनों तक रहा तो। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अगर पसंद नहीं आती तो डिसलाइक करें, कमेंट करें। शुक्रिया।